Hello students, today in this video we will learn how and when to use do, does and did and then solve the question answer section and vocabulary section of the chapter The Never Never Nest. आज के वीडियो में हम सबसे पहले do, does, did के यूज के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद The Never Never Nest चैप्टर के क्वेश्चन आंसर और वोकैबुलरी सेक्शन को सॉल्व करेंगे. इन इंग्लिश ग्रामर do is an important topic and it creates confusion also because do is used as a main verb as well as an auxiliary verb or helping verb. English grammar में do एक important topic है और confusion भी create करता है क्योंकि do as a main verb use होता है और as a helping verb या auxiliary verb भी use होता है. Some uses of do, does and did is given here. First use is do is used as a main verb. Do means to perform an action. Do का अर्थ है करना. करना शब्द का use मुख्य क्रिया के रूप में वाक्य में होता है. Second use is to make negative sentences. Remember, do, does and did is used only in present indefinite and past indefinite tense for negative transformation. Do, does, did का use सिर्फ present indefinite और पास्ट इंडेफिनेट टेंस के वाक्यों को नकारात्मक वाक्यों में बदलने के लिए किया जाता है. थर्ड यूज इज टू मेक इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस. हियर ऑल्सो डू एंड डज इज यूज टू कन्वर्ट प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस इंटू इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस एंड डिड इज यूज टू कन्वर्ट पास्ट इंडेफिनेट सेंटेंस इंटू इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस. फोर्थ यूज इज टू मेक निगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस. डू डज and did is used to convert present and past indefinite sentences into negative interrogative sentences. Fifth use is to convert affirmative sentences into emphatic sentences. Students should note that affirmative sentence has no auxiliary verb. If affirmative sentence has an auxiliary verb, do, does, did, then it is called emphatic sentences. Sixth use is for giving short answers. If anybody asks any question, then you can answer shortly with the help of do, does and did. Seventh use is for giving orders, instructions or any task or request. You can use do and did. Remember, does is not used here. I will explain all the uses one by one. But before this, you have to learn and remember these key points. Do or does is used in present indefinite tense. Do is used when subject is plural. Means if in a sentence I, you, we, they or plural number is used as a subject, then you have to put do in the sentence. And does is used when subject is singular. If in a sentence he, she, it or anybody's name, my, yours or any singular number is used as a subject, then you have to use does in this sentence. Clear? आपको do और does का इस्तेमाल को समझना होगा. Do और does का use present indefinite tense में होता है. वाक्य में अगर कर्ता एक वचन है तो does का इस्तेमाल होगा और अगर कर्ता बहुवचन है तो फिर आपको डू का यूज करना पड़ेगा. डिड इज यूज्ड इन पास्ट इंडेफिनेट टेंस. इट डजंट मैटर वेदर द सब्जेक्ट इज सिंगुलर और प्लूरल. डिड का यूज पास्ट इंडेफिनेट टेंस में होता है. सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल, डिड ही यूज होता है. ये आपको याद रखना होगा. Now the first use of do, does and did is as a main verb. In red color you can see the structure of the sentence. Structure जानने का important benefit ये है कि हम easily sentence formation कर सकते हैं. So the structure is subject plus verb का first form या verb के साथ s या es plus object. Okay, now the examples are I do my work. मैं अपना काम करती हूँ.
I is singular, but it is considered as a plural subject. Therefore, first form of verb do is used with I. Second example is they do yoga every day. वे रोज योगा करते हैं. Here also subject is plural. Therefore, do is used. Third one is she does her work. वह अपना काम करती है. Here she is singular subject. Therefore, does is used. Fourth one, he does this work. वह यह काम करता है. Here also he is singular subject. Therefore, does is used. In past indefinite tense, structure is subject plus second form of verb plus object. First example is I did my work. मैंने अपना काम किया. Do का second form है did. Clear students? So did is used here. They did yoga every day. वे रोज योगा करते थे. उन्होंने रोज योगा किया. Third one is she did her work. वह अपना काम करी या उसने अपना काम किया. He did this work. उसने यह काम किया. Clear students? To make negative sentences, do not, does not, and did not is used before first form of verb. Students should note that not is always written with helping verb. Not हमेशा सहायक क्रिया के साथ ही लगाया जाता है. In present indefinite tense, do not and does not is used with plural and singular subject respectively. First example is I do my work. मैं अपना काम करती हूँ. इसका नेगेटिव I do not do my work. मैं अपना काम नहीं करती हूँ. I do not do my work वाक्य में not के पहले जो do लगा है वो helping verb है. जैसा कि मैंने पहले बताया कि not के पहले एक helping verb हमेशा लगाया जाता है. Do not के बाद जो do है वो main verb है जिसका अर्थ है करना. Second example is she does her work. वह अपना काम करती है. इसका नेगेटिव बनाने के लिए सबसे पहले सब्जेक्ट को देखना होगा. She is singular subject and does is written in present tense. So helping verb does लगेगा. She does not do her work. Similarly, third example is Ram goes to school. नेगेटिव होगा इसका. Ram does not go to school. In past indefinite tense, only did not is used. It doesn't matter whether subject is singular or plural. Past indefinite tense में सिर्फ did not use होता है negative sentence बनाने के लिए. इसमें कर्ता एकवचन है या बहुवचन इससे सहायक क्रिया पर कोई असर नहीं पड़ता है. First example is I did my work. मैंने अपना काम किया. उसका नेगेटिव होगा I did not do my work. मैंने अपना काम नहीं किया. She did her work. She did not do her work. Third is Ram went to school. Ram school गया. इसका नेगेटिव होगा Ram did not go to school. Ram school नहीं गया. यहाँ पर went जो वर्ब है वो वर्ब का सेकेंड फॉर्म है. ठीक है, नेगेटिव बनाने के लिए हमने did का इस्तेमाल किया क्योंकि went पास्ट टेंस में है इसीलिए हमने did इस्तेमाल किया है. पर जब हम did, do या does का यूज करते हैं सेंटेंस में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा जाता है. वर्ब का मेन जो फर्स्ट फॉर्म है मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही वहां पे लगाया जाता है. जैसे went का फर्स्ट फॉर्म है go. इसीलिए नेगेटिव सेंटेंस में राम डिड नॉट गो टू स्कूल. यहाँ जितने भी सेंटेंस हैं इसमें आप देखिए कि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही यूज हुआ है.
third use is to make interrogative sentences. There are two types of interrogative sentences, type 1 and type 2. In type 1, interrogative sentences of present indefinite and past indefinite tense do, does, did is used in the beginning of a sentence. Present indefinite tense और past indefinite tense के sentence को interrogative बनाने के लिए इसके helping verb या सहायक क्रिया do, does, did को sentence के आगे या सबसे पहले लिखा जाता है. Student should note that whenever you apply do, does, did in a sentence, first form of verb is used. सभी students इस rule को याद रखेंगे कि sentence में do, does, did लगाने से मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज होता है. सम एग्जांपल्स आर हियर. फर्स्ट वन इज आई डू माय वर्क. मैं अपना काम करती हूँ. इसका इंट्रोगेटिव क्या कैसे बनेगा? क्या मैं अपना काम करती हूँ? तो उसे हम ऐसे लिखेंगे, डू आई डू माय वर्क. सेकेंड वन इज शी डज हर वर्क. वह अपना काम करती है. इंट्रोगेटिव कैसे होगा? क्या वह अपना काम करती है? Does she do her work? यहाँ पर does जो है वो helping verb है. यहाँ और उसके बाद जो do लिखा है वो main verb है. Clear students? Ram goes to school. Ram school जाता है. Does Ram go to school? क्या Ram school जाता है? Fourth example is Ram went to school. Ram school गया. क्या Ram school गया? Did Ram go to school? यहाँ did इसलिए लगा है क्योंकि went जो है वो past tense में है, इसीलिए did लगाया गया है. Now, interrogative sentence में WH family के sentence कैसे बनते हैं इस second part में हम सीखेंगे. This is second type of interrogative sentences. What, when, where, why, how इस प्रकार के जो words हैं उससे questions बनाने हैं, तो WH family के words plus do, does, did plus subject then main verb and then object will be there. Clear students? Okay, now let's see the examples. First one is I do my work. मैं अपना काम करती हूँ. उसे अगर मैं बोलूँ, मैं अपना काम क्यों करती हूँ? Why do I do my work? Why means क्यों? तो यहाँ पर why के साथ do लगा. ये जो do है, ये helping verb है. उसके बाद I के बाद जो do लगा है, वो main verb है. आप लोग इस चीज को बिल्कुल ध्यान से देखेंगे और सीखने का प्रयास करेंगे. सेकेंड वन इज राम गोज टू स्कूल. राम स्कूल जाता है. वेयर डज राम गो. राम कहाँ जाता है. थर्ड वन इज राम वेंट टू स्कूल. राम स्कूल गया. वेयर डिड राम गो. राम कहाँ गया. यहाँ पे डिड इसलिए लगाया गया क्योंकि राम के बाद जो वेंट लिखा है वो वेंट वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, पास्ट टेंस में है. और सेकेंड एग्जाम्पल में गोज लिखा हुआ था. गोज जो है वो प्रेजेंट टेंस में था, वर्ब प्रेजेंट टेंस में था, इसीलिए डज इस्तेमाल किया गया, डज का यूज किया गया. और नीचे थर्ड एग्जाम्पल में वेंट जो है वो पास्ट टेंस में है वर्ब, इसीलिए डिड का इस्तेमाल किया गया. फोर्थ यूज इज टू मेक नेगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस. Means negative sentence के साथ सवाल. Here, don't, doesn't and didn't is used in the beginning of the sentence. इसमें don't, doesn't और didn't वाक्य के आगे या पहले लिखा जाता है. और यदि do not, does not and did not को अलग अलग लिखना है तो सबसे पहले do, does या did, फिर subject, फिर not लगाया जाता है. Some examples are here. First one is I don't come here. इसका नेगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस कैसे बनेगा? डोंट आई कम हियर. क्या मैं यहाँ नहीं आती हूँ? और यू कैन राइट डू आई नॉट कम हियर. सेकेंड वन इज ही डजंट रीड बुक्स. डजंट ही रीड बुक्स?
क्या वह पुस्तक नहीं पढ़ता है? और यू कैन राइट डज ही नॉट रीड बुक्स? बोथ सेंटेंसेस आर करेक्ट. थर्ड वन इज ऑयल एंड वॉटर डू नॉट मिक्स. ऑयल और वॉटर मिक्स नहीं होता है. क्या ऑयल और वॉटर मिक्स नहीं होता है? डोंट ऑयल एंड वॉटर मिक्स? नोट पॉइंट्स आर गिवन बिलो. फर्स्ट वन इज इन नेगेटिव सेंटेंसेस, इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस एंड नेगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब इज यूज्ड. स्टूडेंट मस्ट नोट इट. ओके. सेकेंड वन इज सिंपल प्रेजेंट अफर्मेटिव सेंटेंस हैज नो हेल्पिंग वर्ब और ऑक्सिलरी वर्ब. डू डज डिड इज ऑल्सो यूज टू फॉर्म एम्फेटिक सेंटेंसेस और यू कैन से टू एम्फसाइज द सेंटेंस. किसी भी बात को जोर देकर कहना या इम्पोर्टेंस देकर कहना है तो डू डज डिड का यूज करते हैं. प्रेजेंट टेंस की क्रिया के पहले कर्ता के अनुसार डू या डज लगाया जाता है और पास्ट टेंस की क्रिया के पहले डिड लगाया जाता है. हियर अफर्मेटिव एंड एम्फेटिक बोथ टाइप ऑफ सेंटेंसेस आर एक्सप्लेन्ड बाई एग्जाम्पल्स. फर्स्ट एग्जाम्पल इज आई गो देयर. मैं वहाँ जाती हूँ. सो एम्फेटिक सेंटेंसेस आई डू गो देयर. मैं वहाँ जाती तो हूँ. सो डू इज यूज्ड हियर टू एम्फसाइज द सेंटेंस. सेकेंड एग्जाम्पल इज द गर्ल सिंग्स मेलोडियसली. एम्फेटिक सेंटेंस विल बी द गर्ल डज सिंग मेलोडियसली. हियर डज इज यूज्ड बिकॉज सब्जेक्ट इज सिंगुलर. क्लियर. थर्ड रमा हेल्प हर. इन दिस सेंटेंस वर्ब इज इन पास्ट टेंस. देयरफॉर एम्फेटिक सेंटेंस विल बी रमा डिड हेल्प हर. फोर्थ एग्जाम्पल इज प्लीज कम अगेन. सो एम्फेटिक सेंटेंस विल बी प्लीज डू कम अगेन. हियर डू इज यूज्ड फॉर more pressurizing. It is emphasizing the sentence. यहाँ पे आप सेंटेंस को और अधिक औपचारिकता के साथ व्यक्त करने के लिए डू का यूज किया जा रहा है. फिफ्थ वन इज निक टोल्ड मी द ट्रूथ. सो द एम्फेटिक सेंटेंस विल बी निक डिड टेल मी द ट्रूथ. Sixth use is for giving short answers. Rule is subject plus auxiliary verb. Some examples are here. First one is do you know him? Kya tum use jante ho? You can say yes I do or you can say no I don't. Here it is not necessary to give the answer like yes I know him or no I don't know him. Similarly, second example, does she like cakes? You can say, yes, she does. Do you have torch? No, I don't. Does he understand? No, he doesn't. Do you agree? Yes, I do. So, like this, you can use do, does and did for short answers. Seventh use is for request, orders and instructions. In this type of sentences, do is used in present tense and did is used in past tense. Remember, does is not used in this type of sentences. इसमें सिर्फ do और did का use होता है, does का इस्तेमाल नहीं होता है. Some examples are here. First one is do have a seat. डू से शुरू होने वाले वाक्य अधिक विनम्र और अधिक औपचारिकता को व्यक्त करते हैं. सेकेंड वन इज डोंट प्लक फ्लावर्स. फूल मत तोड़ो. थर्ड वन इज डोंट प्रेस द बटन. फोर्थ एग्जाम्पल इज डू हैव अ कप ऑफ टी प्लीज. क्या आप एक कप चाय लेना चाहेंगे? फिफ्थ वन इज डू माई हेयर्स मीन्स मेरे बाल बना दो. सिक्स Do the floor quickly means झाड़ू पोछा या जो भी काम है वो जल्दी से करो. ये
बोला जा रहा है। तो फिफ्थ और सिक्स जो एग्जाम्पल है वो उसमें इनफॉर्मल यूज हुआ है डू का। डू का जो यूज है वो इनफॉर्मल है। इस प्रकार के सेंटेंस में किस काम के लिए डू का यूज हो रहा है ये कॉमन सेंस पर डिपेंड करता है। यहाँ आपको डू डज डिड के यूज के बारे में बताया गया है। अब आपके प्रैक्टिस और लर्निंग पर डिपेंड करता है कि आप कैसे सीखते हैं। इट्स ऑल अबाउट प्रैक्टिस। नाउ कम टू द कॉम्प्रहेंशन पार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन इज यू हैव टू रीड द स्टेटमेंट्स गिवन कॉलम वन एंड से हु आस्क्ड दिस क्वेश्चंस टू हूम एंड इन विच कंटेक्स्ट। सो फर्स्ट स्टेटमेंट इज व्हाट डू यू थिंक ऑफ लिटिल नेस्ट एंटीजन। सो इट इज सेड बाय जिल टू आंट जेन एंड इन विच कंटेक्स्ट यू हैव टू राइट टॉकिंग अबाउट द होम। सेकेंड वन इज नो नो आंट जेन यू मिसअंडरस्टूड। दिस सेंटेंस इज सेड बाय जैक टू आंट जेन अबाउट लिविंग इन ओन होम। थर्ड वन इज आई एम एक्सपेक्टिंग 10 दिस क्रिसमस। इट इज सेड बाय जैक टू जिल अबाउट पेमेंट्स। फोर्थ स्टेटमेंट इज दे आर ओनली टू ग्लैड टू लोन यू एनी अमाउंट यू लाइक ऑन नोट ऑफ हैंड अलोन। इट इज सेड बाय जैक टू आंट जेन गेटिंग लोन फ्रॉम थर्व एंड प्रोविडेंट ट्रस्ट कॉरपोरेशन। फिफ्थ थैंक यू आंट जेन इट्स वेरी नाइस ऑफ यू। इट इज सेड बाय जिल टू आंट जेन when she gives the check. Sixth, goodbye Aunt Jen and thanks so much for the present. It is said by Jill to Aunt Jen after giving the check. Seventh, Aunt Jen, is anything the matter? Would you like to lie down? It is said by Jack to Aunt Jen about paying in installments. Now you will get the answers of multiple choice questions. First question is, why didn't Jack and Jill pay rent for their house? They didn't pay the rent because three options are here. Jack और Jill किराया क्यों नहीं देते थे घर का? तीन options है. First, they were too poor to pay the rent. Second, they were staying in the house illegally. Third, they had bought the house on installments. So the correct answer is C. उन्होंने अपना घर इंस्टॉलमेंट में खरीदा था। सेकेंड क्वेश्चन, हाउ मच डिड आंट जेन गिव जैक एंड जिल एज देयर वेडिंग प्रेजेंट। आंट जेन ने उनके शादी में तोहफे के रूप में कितने रुपए दिए थे? थ्री ऑप्शन आर हियर। 100 pounds, 200 pounds, 1000 pounds। सो द करेक्ट आंसर इज 200 pounds। 200 पाउंड उन्होंने तोहफे में दिया था। थर्ड क्वेश्चन इज हाउ मच डिड जैक एंड जिल पे टू गेट अ कार। जैक और जिल कार के लिए कितना पे करते थे? थ्री ऑप्शंस आर हियर। 5 pounds, 10 pounds, 500 pounds। सो द करेक्ट आंसर इज ए, 5 pounds। उन लोग हर महीने 5 pounds पे करते थे। फोर्थ क्वेश्चन इज व्हाई डिड आंट जेन रिफ्यूज टू लाई डाउन ऑन द बेड। आंट जेन ने बेड पर लेटने से क्यों मना कर दिया था? थ्री ऑप्शन आर हियर। शी वॉज एंग्री विथ जैक एंड जिल। द बेड डिड नॉट बिलोंग टू जैक एंड जिल। शी वॉज इन हरी टू लीव द हाउस ऑफ जैक एंड जिल। सो द करेक्ट आंसर इज बी, द बेड डिड नॉट बिलोंग टू जैक एंड जिल। वो बेड जैक और जिल का नहीं था, इसीलिए उन्होंने उस बिस्तर पे लेटने से मना कर दिया। फिफ्थ क्वेश्चन इज व्हाई डिड आंट जेन गिफ्ट अ चेक ऑफ 10 pounds टू जैक एंड जिल। आंट जेन ने जैक और जिल को 10 pounds का चेक क्यों दिया? फर्स्ट ऑप्शन इज जैक एंड जिल आस्क्ड आंट जेन टू हेल्प देम विथ अ चेक। सेकेंड, जैक एंड जिल वॉन्टेड टू रिपे देयर लोन्स। थर्ड, आंट जेन थॉट दैट जैक एंड जिल कुड मेक फुल पेमेंट्स
for at least one of their bills. So the correct answer is C. Aunt Jane ने उन लोगों को 10 पाउंड्स का चेक इसलिए दिया ताकि वो लोग कम से कम कोई एक सामान का फुल पेमेंट कर सकें। Sixth one is, what did Jack intend to do with the 10 pounds check? He wanted to pay off the installments to the doctor. He wanted to pay off the installments for the houses. C. He wanted to pay off the installments for the car. Jack उस 10 pound का क्या करना चाहता था? वो क्या पे करना चाहता था उस 10 pound से? Answer is, he wanted to pay off the installments for the car. वो कार का installment पे करना चाह रहा था. Seventh is, how many persons were present in the house when Aunt Jane visited Jack and Jill? 4, 5 or 6. So the correct answer is A, 4. जब Aunt Jane Jack और Jill के घर में visit करने गई, तब उनके घर में कितने लोग थे? 4, 5 या 6? So the correct answer is 4. 4 लोग थे. Jack, Jill, nurse और उनका baby. Here you will get the answers of the following questions. So the first question is, describe Jack and Jill's house and the things that impressed Aunt Jane. Jack और जिल के घर के उन चीजों का हमें वर्णन करना है जिसने आंट जेन को प्रभावित किया. Impressed means प्रभावित करना. So the answer is, the lounge of the house was cozy and the furniture was pretty. घर का जो उनका फर्नीचर था वो बहुत सुंदर था और बैठक कक्ष बहुत ही आरामदायक था. Cozy means आरामदायक. There रेडियोग्राम, कार एंड पियानो ऑल इम्प्रेस्ड आंट जेन. उनका रेडियोग्राम, कार और पियानो सभी ने आंट जेन को प्रभावित किया. सेकेंड क्वेश्चन इज, व्हाई वाज आंट जेन वरीड अबाउट हर गिफ्ट चेक. आंट जेन जो है अपने उपहार में जो उसने चेक दिया था उसके बारे में वरीड क्यों थी? वरीड मीन्स चिंतित. चिंतित क्यों थी? सो द आंसर इज, आंट जेन वॉज वरीड अबाउट हर चेक because she was thinking if she had not been put 2000 pound by mistake on it. वो इसलिए चिंतित थी क्योंकि वो सोच रही थी कि कहीं उन्होंने चेक पर 2000 pound गलती से तो नहीं लिख दिया था. थर्ड क्वेश्चन इज, why did Jack say that it was better to be Mr. Owner than to be Mr. Tenant? Owner means मालिक और टेनेंट मींस किरायेदार. यहाँ पर प्रश्न ये है कि जैक ने ऐसा क्यों कहा कि मिस्टर किरायेदार बनने की अपेक्षा मिस्टर मालिक बनना ज्यादा अच्छा है. सो द आंसर इज, जैक सेड दैट इट वाज बेटर टू बी मिस्टर ओनर देन टू बी मिस्टर टेनेंट बिकॉज ही न्यू दैट इट वाज वेरी अनइकोनॉमिक टू गो ऑन पेइंग रेंट ईयर आफ्टर ईयर. उन्होंने कहा, जैक ने कहा कि मिस्टर किरायेदार बनने की अपेक्षा मिस्टर मालिक बनना ज्यादा अच्छा है क्योंकि वो जानते हैं कि साल दर साल किराया देने से आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है. फोर्थ क्वेश्चन इज, व्हाई डिड आंट जेन से दैट शी वुड टेक अ बस रादर देन गो बाय जैक्स कार. एंड आंट जेन ने ऐसा क्यों कहा कि वह जैक की कार में जाने की अपेक्षा बस में जाना ज्यादा अच्छा समझेंगी या वो बस में जाना चाहेंगी. सो द आंसर इज, आंट जेन सेड सो बिकॉज दैट कार वॉज नॉट कम्प्लीटली ओन बाय जैक. आंट जेन ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वह कार पूरी तरीके से जैक के स्वामित्व में नहीं था. फिफ्थ क्वेश्चन इज, What did Jill do with the 10 pound check presented by Aunt Jane? Jill ने उस चेक का क्या किया जो Aunt Jane ने उसे दिया था? 10 pound के चेक का Jill ने क्या किया? So the answer is, Jill sent it to Dr. Martin. Jill ने उसे Dr. Martin के पास भेज दिया. Sixth question is,
Many people are in the habit of buying things on installment. Do you support this trend? Give reason for your answer. बहुत से लोग किश्तों में सामान खरीदने की आदत होती है। क्या आप इस प्रकार की आदत को बढ़ावा देते हैं? अपने उत्तर में कारण प्रस्तुत कीजिए। इस प्रश्न का उत्तर आप अपने तरीके से भी लिख सकते हैं कि आप इस ट्रेंड को सपोर्ट करते हैं या नहीं। मैंने इस ट्रेंड के सपोर्ट में आंसर लिखा है। अगर आप अपने तरीके से भी लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। I write the answer is like that. I support this trend because when a person becomes practical with regards to buying things in easy installments, he can buy and owns the things with a little difficulty in paying the installments. Means, मैं इस ट्रेंड को सपोर्ट करती हूँ क्योंकि जो लोग हैं, बहुत से जो लोग हैं, जब कोई व्यवहारिक व्यक्ति कुछ सामानों को आसान किश्तों में खरीदता है तो वह किश्तों को जमा करके भले से थोड़ी परेशानी होती है, परेशानी उठाकर उन सामानों को खरीद कर उनका वो मालिक हो सकता है। सेवेंथ क्वेश्चन इज डिस्क्राइब अ सिचुएशन विच यू फाइंड मोस्ट ह्यूमरस इन द प्ले। आपको इस प्ले में, नाटक में हास्यास्पद प्रसंग का वर्णन करना है। सो द आंसर इज व्हाई जस्ट वन मोर इंस्टॉलमेंट एंड बेबीज रियली आर्स। क्यों सिर्फ एक किश्त जमा करना है और बच्चा वास्तव में अपना होगा। ये जो लाइन है इस प्ले का सबसे हास्यास्पद प्रसंग है क्योंकि उनका जो बेबी था वो भी किश्तों में ही लिया हुआ था। मीन्स उन बेबी का जो खर्चा था वो हॉस्पिटल का, वो चार्ज भी उन लोग इंस्टॉलमेंट में ही पे करते थे। एट्थ क्वेश्चन इज व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द टाइटल द नेवर नेवर नेस्ट। कैन यू सजेस्ट अ न्यू टाइटल। द नेवर नेवर नेस्ट शीर्षक से आप क्या समझते हैं? क्या आप एक नया शीर्षक सुझा सकते हैं? Answer is the title The Never Never Nest here means the person who lives in a homes and he pays the installment monthly to own it. He doesn't own his home easily. The new title should be own a home. And now next question. Last section is vocabulary. Let's solve it. You have to take the words which are similar to the underlined words. First question is charming, such a cozy little room. Here we have to find similar words of cozy. Cozy means aramdayak. First option is costly, second is cute, third one is comfortable. So comfortable means aramdayak. So the answer is C, comfortable. Second question, Aunt Jen, Jack, I have thought of something. That car, is it yours? Jill, of course it's ours. Aunt Jen, all yours. Jack, well, no, not exactly all. Here, we have to find the correct answer of exactly, meaning of exactly. So, there are three options, immediately, completely, and correctly. So the correct answer is completely. Completely means puri tarike se. Third question is, now tell me how much do all these installments come to? Installments means kisht. Three options are here. Loans, full payment, part payment. So the correct answer is C, part payment. Question 4. Yes, Jack, that's what's worrying me. Here we have to find the similar word of worrying. Worrying means chinta. Three options are here, surprising, irritating, troubling. So the correct answer is C, troubling. Fifth question, suppose you take it and pay off just one of your bills. Similar words of pay off is B, make full payments. Here three options are given.
but the correct answer is make full payments. So students, here completes the chapter. Thank you.